एसआईटी टीम जनपद सोनभद्र द्वारा कोडीन युक्त कफ सिरप तस्करी प्रकरण में बड़ी कार्रवाई की गई। मुख्य अभियुक्त भोला प्रसाद के अपराध से अर्जित लगभग 28.50 करोड़ की चल अचल संपत्ति माननीय न्यायालय के आदेश से कुर्क की गई। आपको बता दें, पुलिस अधीक्षक सोनभद्र अभिषेक वर्मा के निर्देशन में मादक पदार्थ तस्करी से जुड़े अपराधों और अपराधियों के विरुद्ध प्रभावी अंकुश लगाए जाने हेतु चलाए जा रहे विशेष अभियान के क्रम में आज अपर पुलिस अधीक्षक सोनभद्र अनिल कुमार के पर्यवेक्षण में थाना रॉबर्ट्सगंज जनपद सोनभद्र पर कार्रवाई की गई।